आज मैं आपको अजवाइन सत्व के बारे में बताने जा रही हूँ कि ये मौसम जो है सर्दियों का जो शुरुआत है और अच्छी खासी ठंड पड़ रही है, ये बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सबके लिए बहुत नुकसानदायक तो है ही है। लेकिन सर्दी लगने पर अचानक ज़रूरत पड़ती है कि घरेलू दवा, घरेलू उपचार क्या किया जाए। तो अजवाइन सत्व अपने घर में हमेशा रखें। इसका क्या है कि ये उल्टी, दस्त, पेट का दर्द, ठंड लगने पे आप इसका 2-3 मेथी के दाने के बराबर इसको गर्म पानी से, निवाए पानी से सर्दियों में दें। इससे तुरंत आराम मिलेगा और ठंड की और पेट के दर्द की जो प्रॉब्लम है ये दूर हो जाएगी तुरंत, और सर्दी से आप बचे रहेंगे। उसके बाद आप को वैसे तो डॉक्टर के यहाँ जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर पड़ती है तो उतना आप आराम से जा सकते हैं। आपको तुरंत की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। इसलिए ये चीज़ें घर में रखना बहुत ज़रूरी है और इसको आप ज़रूर इस्तेमाल करें।